नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही चैनल फार्मेसी नॉलेज में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एल्टीकॉफ जूनियर कफ सिरप के बारे में, जो मार्केट में चेरिकॉफ जूनियर कफ सिरप के नाम से भी उपलब्ध है। दोस्तों ये बच्चों में ड्राई कफ यानी सूखी खांसी के ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जाता है। दोस्तों इस मेडिसिन का यूज करने से पहले इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। इसमें हम इसके यूजेस और साइड इफेक्ट के बारे में बताया है। दोस्तों ये मेडिसिन शेड्यूल जी प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, जिसका यूज आप डॉक्टर के देखरेख में ही करें। आप खुद से इस मेडिसिन का यूज ना करें। ये कफ सिरप 10 साल से छोटे बच्चों के लिए नहीं है, तो इसका इस्तेमाल छोटे बच्चों में बिल्कुल ना करें। इसके कंपोजिशन के देखें तो ईच 5 ml कंटेन्स डेक्स्ट्रोमिथोरपान 10 mg, फिनाइल एफ्रीन 5 mg, क्लोरफेनरामीन मैलिएट 2 mg में होता है। इस 60 ml सिरप का प्राइस 71 रुपये रखा गया है। अब बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में। तो ये बच्चों में सूखी खांसी यानी ड्राई कफ को ठीक करता है। इसके साथ ही एलर्जी सिम्टम जैसे कि बार बार छींक आना, नाक बहना यानी रनी नोज, ईचिंग और नाक बंद होना यानी नेजल कंजेशन को भी ठीक करता है। अब बात करेंगे ये एल्टीकॉफ जूनियर सिरप काम कैसे करता है। तो इसमें क्लोरफेनरामीन 2 mg में है, जो एक एंटीहिस्टामिन्स है, और ये बच्चों में एलर्जिक रिएक्शन जैसे बार बार छींक आना, आंख लाल होना, गले में खराश होना को ठीक करता है। वहीं इसमें फिनाइल एफ्रीन है, जो एक डीकंजेस्टेंट है, जो नोज में ब्लड वेसल्स को सिकोड़ने में मदद करता है, जिससे भरी हुई नाक यानी स्टफी नोज कम हो जाती है। वहीं इसमें डेक्स्ट्रोमिथोरपान भी है, जो एक कफ सप्रेसेंट है, जो ब्रेन में मौजूद कफ सेंटर को नर्व सिग्नल ट्रांसमिशन को रोकता है, जिससे मसल में कफ का प्रोडक्शन नहीं हो पाता, और ये ड्राई कफ को ठीक करता है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके साइड इफेक्ट के बारे में, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। ड्राई माउथ यानी मुंह सूखना इसके साइड इफेक्ट देखे गए हैं। इसके साथ ही ब्लड विजन यानी धुंधला दिखेगा, सर दर्द, कब्ज, भूख न लगना इसके कुछ साइड इफेक्ट देखे गए हैं। इसके साथ ही चक्कर आना यानी ड्रॉसीनेस एंड डिजीनेस भी इसके कुछ साइड इफेक्ट हैं। इसके साथ ही इरेगुलर हार्ट बीट, एक्साइटमेंट जैसे सिम्टम्स भी देखने को मिल सकते हैं। इसलिए दोस्तों छोटे बच्चों में इस सिरप का इस्तेमाल कभी ना करें। 10 साल से ऊपर के बच्चों में इस सिरप का इस्तेमाल आप डॉक्टर की सलाह से कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।